आज हमारे पास आई है टोयोटा यारिस, जिसमें हम इंस्टॉल कर रहे हैं कैनवुड एंड्रॉयड पैनल, कार एप्पल प्ले के साथ, बैक कैमरा, मल्टीमीडिया, क्रूज कंट्रोल और साइड मिरर्स, जिसमें यूट्यूब, मैप्स, ऑडियो और दीगर स्मार्ट फीचर्स भी शामिल हैं। गाड़ी को दे रहे हैं एक मुकम्मल प्रीमियम अपग्रेड और स्मार्ट लुक। और अब आपके सामने है इस गाड़ी का फाइनल रिजल्ट। अगर आप भी अपनी गाड़ी को इसी तरह अपग्रेड करवाना चाहते हैं, तो आज ही विजिट करें अदनान ऑटोज।